क्या आप जानते हैं ये है दुनिया की 3 सबसे बड़ी मशीनें जिनको आपने इससे पहले सिर्फ छोटे रूप में ही देखा होगा। तो आखिर ये मशीनें कौन सी है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर आता है ग्रेनाइट कटिंग मशीन। ये ग्रेनाइट कटिंग मशीन इतने बड़े होते हैं कि जिसके सामने एक इंसान भी छोटा सा नजर आता है, जिसका ज्यादातर उपयोग मार्बल के खदानों में बड़े बड़े पत्थरों को काटने के लिए किया जाता है। अब दूसरे नंबर पर आता है बिग आर्म एक्सकेवेटर। जहाँ एक नॉर्मल जेसीबी मशीन के पंजे बहुत छोटे से होते हैं, वहीं इनकी लंबाई 20 मीटर से भी ज्यादा हो सकते हैं, जिसके मदद से समुद्र की गहराइयों से रेत को निकाला जाता है। और अब तीसरे नंबर पर आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लिफ्टिंग मशीन, जो आम से दिखने वाले छोटे छोटे चुंबकों से कई गुना ज्यादा बड़ा होता है, जो अपने शक्तिशाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की मदद से हजारों किलो वजनी वस्तु को भी आसानी से उठा सकता है।